एक दिन पहाड़ की चोटी से आग की चमक के साथ एक रहस्यमयी अंडा लुढ़कता हुआ पास के गांव में आ गिरा। गांव वाले डर गए और उसे बंजर मैदान की ओर धकेल दिया। वहां एक सुनसान खंडहर में अंडा पड़ा रहा। कुछ समय बाद अंडा फूटा और उससे एक नन्हा अग्नि पक्षी जन्मा। कुछ हफ्तों बाद गांव में भयानक ठंड और तूफान आ गया। लोग ठिठुरने लगे। तभी वही अग्नि पक्षी आया और अपनी गर्म सांसों से गांव को बचा लिया। गांव वालों को समझ आया, जिसे उन्होंने ठुकराया वही उनका रक्षक था। अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।